सब हिंदू समाज में मेरा हाथ जोड़ निमन है और रामगढ़ी है। मैं जोधपुर जिले में रहने वाला हूँ, हरिराम टूटी जात हूँ और 45-46 सालों में 860 में निवास करूँ और मारो धंधो करूँ। इन वास्ते तो नवजात मामलो हुआ बीकानेर में, जिको मारी पोती के साथ हुआ है और आज हमारे साथ हुआ है, काल दूसरे साथ हो सके कि नहीं साथ। इन वास्ते आपने निवेदन करूं सब हिंदू समाज में, जाट समाज में, कि मैंने न्याय देने वास्ते आप एकत्र होके और मेरी सहायता करें। नहीं तो मैं जीव तो ही मैं जुड़ा हूँ और जीव करना ही मैंने कही है। यदि 2-3 दिन में यदि मेरे को हो जाए निवेरो तो मैं कुछ लायक हूँ, नहीं तो मैं जीव तो की काम कोई नहीं। इज्जत तो हमारी वैसे ही चली गई और मैं मेरे सह परिवार के साथ आत्महत्या कर लूंगा, क्योंकि मेरे पास में कुछ है ही नहीं। तो मैं इस जी के करना ही क्या है। इन वास्ते में आपने वही निवेदन है कि मेरे घर के अंदर घुस के इस मियाँ ने और जो मेरी बीवी उसके तो ऑपरेशन हुआ था हॉस्पिटल में, और इसने एक साजिश करके मेरी बच्ची है पोती उसके साथ में लाके और दूसरे मेरे साथ में पूंजारी करके निर्दोष आदमी था। सुबह त्रिभुवन ने एक निर्दोष आदमी था, उसके साथ साजिश करके उसको फंसा दिया 376 के अंदर। और फिर बाद में कोर्ट से मेरी बच्ची को उठाने की कोशिश की, फिर उठाने लगे, मेरे बच्ची को ले गए, इन पे गाड़ी चढ़ाई, सब कुछ किया उन्होंने। अब वो रोज की धमकियां दे रहे, तुम क्या कर लोगे, तुम्हारे हिंदू समाज मरा हुआ है, तुम क्या है, कुछ नहीं हो, तुम क्या है, तुम्हें जिंदा वैसे ही नहीं रहेंगे, जिंदा रहकर करेंगे क्या, हम तो मर चुके हैं। लेकिन मैं हिंदू समाज और जाट समाज और सर्व समाज से अपील करता हूँ और साधु संतों से मैं अपील करता हूँ कि आप आए और हमें न्याय दिलाए और इस लव जिहाद के मामले को कैसे भी करके आप उठाए, हमें न्याय दिलाए। क्योंकि मैं अकेला आदमी हूँ, यहाँ मैं खेती नहीं करता हूँ, मेरी खेती है वो अकेली है, मैं अकेला आदमी हूँ। इस जिले में टूटी गांव और जाट गांव में 1-8 में अकेला हुआ और मेरी जमीन भी है, सब बीच में है वहाँ। तो मेरे पास में कोई जो हत्या भी कर सकता है। आज मेरे को बच्ची को लेकर कल मेरे उनको भी अटैक हो सकता है। अटैक हो भी सकता है, 6 महीने मेरे पे अटैक हुआ था। ये वो इसके ऊपर ये देखो, ये हाथों के अंदर रोड़े दिल्ली हुई है, मेरे दोनों हाथों के अंदर, ये कमर के अंदर, ये सारी, ये पैर फ्रैक्चर है, सब कुछ है। फिर भी मैं उस समय हॉस्पिटल के अंदर एडमिट था, तब मैं अकेला था। मेरे हॉस्पिटल के अंदर एक वार्ड के हर गेट पे 10-10 बंदे खड़े थे, सारे पूरे, कोई आके मिल के ले मेरे से। तो मैं मजबूर था, उस समय बोल नहीं सकता था, लेकिन अब मैं खड़ा हुआ तो मेरे साथ ये धोखा कर दिया इन्होंने। ये जो मेरे सपोर्ट के अंदर आया उसको निर्दोष आदमी को फंसा दिया इन्होंने। मैं 17 तारीख को इंतजार करूं। 17 तारीख में मैंने सरकार, प्रशासन, हिंदू समाज में जाट समाज मारो सहयोग कर और मैंने न्याय दिलाओ। नहीं न्याय दिलाओ तो मेरे जीव तो हूँ को वैसे बिगड़ो हूँ मार्केट कुछ नहीं, मार्केट उसका पानी पिला सकूँ आप वरना मार्केट में कई व्यवस्था की है। जाट समाज में दोनों बड़ा बेटा पूरा परिवार इंतजार करना पड़ा। जड़ी मारी करता हो, जड़ी में तेरी पिछड़े का बेटा लाद खाने आओ, हमारे सहयोग करो। सहयोग नहीं करो तो मैं देख लिया 17 तारीख तक देख लिया हिंदू समाज मारो पेड़ो खावे नहीं आयो तो मैं सोच लिया मेरे हिंदू समाज में जन्म लेने गुना हो मां पिता आओ, जितना आ सको आओ, मान न्याय दिलाओ। नहीं तो 17 तारीख तक अड्डी को, नहीं बाद पूरे परिवार सहित मैं तो ये मरता है, मर जाऊँ मैं तो खुदकुशी करने बस, और की को